कार्डियक मर्मर एक अनयूजुअल, एक एबनॉर्मल हार्ट साउंड को कह रहे होते हैं। और कार्डियक मर्मर कब प्रोड्यूस होते हैं? कार्डियक मर्मर हमारे पास जब ब्लड स्मूथली फ़्लो नहीं करता, या फिर हमारे पास हार्ट वॉल्स या ब्लड वेसल्स हार्ट की जो हैं वो वीक हो जाती हैं, या फिर हमारे पास नैरो हो जाती हैं, तो हमारे पास कार्डियक मर्मर प्रोड्यूस होते हैं। कार्डियक मर्मर को हम विद द हेल्प ऑफ स्टेथोस्कोप भी सुन सकते हैं, और स्वेयर केसेस में हम जब पेल्पेट करते हैं तो उसकी हेल्प से भी हमें एज अ थ्रिल कार्डियक मर्मर जो होते हैं वो फील हो रहे होते हैं। अब कार्डियक मर्मर हमारे पास 2 टाइप्स की डिजीज़ होती हैं जिनकी वजह से प्रोड्यूस हो रहे होते हैं, जिनको हम वेल्व्यूलर डिजीज़ कहते हैं। अब वेल्व्यूलर डिजीज़ क्या होती हैं कि उनमें हमारे पास 2 टाइप्स आ जाती हैं, एक स्टेनोसिस एंड सेकंड वन इज़ इनकॉम्पिटेंस। अब स्टेनोसिस में क्या होता है कि हमारे पास जो हार्ट का वॉल होते हैं, हार्ट के जो वॉल्स होते हैं वो नैरो हो जाते हैं, और ब्लड हमारे पास फिर क्या होता है, बहुत रैपिडली फ़्लो कर रहा होता है, यानी कि स्मूथली फ़्लो नहीं करता, जिसकी वजह से हमारे पास मरमर प्रोड्यूस होता है। क्योंकि वॉल्व का यही फंक्शन होता है, हार्ट वॉल्व का, कि वो एबनॉर्मल ब्लड फ्लो को प्रिवेंट कर रहे होते हैं, यानी कि बैक फ्लो को प्रिवेंट कर रहे होते हैं, और ब्लड वहाँ से स्मूथली फ़्लो कर रहा होता है। ये स्टेनोसिस था जिसमें हमारे पास हार्ट वॉल जो है वो नैरो हो रहे थे। अब अगर इनकॉम्पिटेंस पे आ जाएँ तो इनकॉम्पिटेंस में हमारे पास हार्ट वॉल वीक हो जाते हैं, जिसकी वजह से वो प्रॉपरली क्लोज़ नहीं होते, और जब वो प्रॉपरली क्लोज़ नहीं होते तो हमारे पास ब्लड का बैक फ्लो होता है, जिसकी वजह से हमारे पास कार्डियक मर्मर प्रोड्यूस होते हैं। यानी कि हार्ट वॉल का यही फंक्शन होता है कि बैक फ्लो को प्रिवेंट कर रहा होता है। अगर हार्ट वॉल जो है वो नैरो हो जाता है या फिर वो वीक हो जाता है तो ब्लड स्मूथली फ्लो नहीं करता, जिसकी वजह से हमारे पास कार्डियक मर्मर प्रोड्यूस होते हैं।